फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं अच्छी हूँ और आशा करती हूँ आप सब भी अच्छे होंगे। तो आज मैं फिर से आप लोगों के लिए सीरीज ऑफ चैलेंजेस वीडियो में से एक और वीडियो लेके आई हूँ। तो आई होप आपको अच्छा लगेगा, तो एंजॉय कीजिए वीडियो को। आज मैं अपनी पूरी फैमिली के साथ हूँ, ये है मेरे हस्बैंड, और आज मैं इनके साथ मिलकर चैलेंज करने वाली हूँ। क्या चैलेंज है हमारा? नो रिएक्ट चैलेंज। हाँ, नो रिएक्ट चैलेंज। तो हम फोर एक्टिविटीज करेंगे और उसमें जो विनर रहेगा वो मुझे से जो करवाना चाहे करवाना। अच्छा, ओके, ठीक है। अच्छा, कोई उसकी फेवरेट चीज ले सकता है या कोई इससे काम करवा सकता है ना? ठीक है, चलो चैलेंज एक्सेप्ट है। यस। तुम एक्साइटेड हो? मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ। बहुत मुश्किल से बनाया मैंने, बहुत मुश्किल से माने हैं। चलिए देखिए, आप भी एंजॉय कीजिए। तो जो फर्स्ट चैलेंज है वो है ये लेमन की स्लाइस है, इसको हमें अपने मुंह में होल्ड करना है। और रिएक्ट का मतलब है जब हम हंसते हैं, स्माइल करते हैं, स्माइल करेंगे तो चलेगा, बट हमको ऐसा रिएक्ट नहीं करना। ओके, तो इधर मेरी डॉटर है, वो टाइम काउंट कर रही है, 30 सेकंड का टाइम। ओके, योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। तो हमारा फर्स्ट राउंड खत्म हो चुका और ये सेकंड राउंड है। और सेकंड राउंड में हम करने वाले हैं, ये पानी है और इसको अपने मुंह में हम होल्ड करेंगे और होल्ड करके हमें एक गाना गाना है जो कि 30 सेकंड का गाना है। ओके, तो पहले कौन सुनेगा? जल्दी टाइम खत्म हो गया ना, जरा पानी हो गया था। ठीक है, सेकंड चलेगा। जल्दी। मैंने कौन सा गाना है समझ बिल्कुल भी नहीं आया। क्या हो गया? ओके, माइक ऑन है। चलो स्टार्ट। रेडी? होश वालों को खबर बेखुदी क्या इतना सुर में नहीं गाना है। हो गया। मुझे तो गा रहा था। तो हमारा जो नेक्स्ट राउंड है वो है हमें स्नीज करना है ईयरबड से, और 30 सेकंड में जिसने ज्यादा बार स्नीज किया वो विनर। ओके, तो ये हमारा नेक्स्ट राउंड है और इनके हाथ में ये है आइस क्यूब्स, और ये आइस क्यूब्स को मैंने कितनी ईमानदार हूं, मैंने खुद ही रोकी आइस क्यूब। अभी रिएक्ट कर दिया है, अब देखते हैं क्या करता हूं। मेरी बारी है, ये आइस क्यूब है। मैं तो बहुत जल्दी रिएक्ट कर रही थी, बट मैं इनको उससे जल्दी रिएक्ट कर रहा हूं। रुक जाओ, अभी होगी बहुत साल। रोक दिया ना, मैंने पूरी ईमानदारी दिखाई थी। रोक करके
अब हम बन गए विनर। गेम में मैं लूजर। मैंने पहले रिएक्ट कर दिया है। यस, पहले मैंने रिएक्ट कर दिया। अब होगा हमारा नेक्स्ट चैलेंज, और इस चैलेंज में हम एकदम सीरियस बैठे रहेंगे और पार्टनर को हंसाना है। 30 सेकेंड में हंसाना होगा। अगर हंसा दिया तो जानते हैं, ठीक है? ओके, तो स्टार्ट करते हैं। और कोई कुछ भी इक्विपमेंट यूज कर सकते हो आप हंसाने के लिए, कुछ भी आप गुदगुदी भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। बस हम ब्रह्मास्त्र निकाल लिए हैं। चलो, टाइम स्टार्ट ना, एकदम सीरियस रहना है, ठीक है? तो टाइम स्टार्ट हो चुका है और ये हम कर रहे हैं। वाओ, ऐसा ना इतना भी सीरियस मत हो, ठीक है? गेम है वो। ऐसे कौन बोलता है यार? ऐसे कौन बोलता है? अरे हम तो नहीं, दोबारा से होगा, दोबारा से होगा। नहीं, दोबारा से होगा, ऐसे थोड़ा होगा, दोबारा से होगा। रिसेट करो टाइम को, दोबारा से रिसेट करो। चल 30 सेकंड का लगाऊंगा। फिर से होता है, ठीक है? ओके, चलो टाइम स्टार्ट। यू रेडी? स्टार्ट हो चुका है? नहीं हुआ। अरे स्टार्ट हो चुका है। तो बनो तेरी अखियां सुन में दानी, बनो तेरा बन लाख कार हो चुकी है आपकी तमाशा बंद। तुम्हारा इसका फाइनली विनर। हमारा जो स्कोर हुआ है बताएंगे। 3, 2, 3, 2। तो आज का लंच ये बनाएंगे। ओके, एक्सेप्टेड, चैलेंज एक्सेप्टेड। तो हम लूजर हैं, आप जो बोलेंगे आज वो। तो आज का लंच ये प्रिपेयर करेंगे। ओके, आज हमारा बहुत गर्मी है और किचन में जाना मीन्स आप समझ सकते हैं सभी लोग बहुत मुश्किल है। जो पसीना आता है ना उस टाइम पर गर्मी लगती है। तो आज ये लंच बनाएंगे। ओके, तो कैसा लगा आप सब लोगों को? बहुत मजा आया। जाए ना? Yes, definitely. तो आप आगे भी फ्यूचर में करोगे चलेंगे? Sure, कोशिश थैंक करेंगे। यू सो मच। आपने मेरे साथ जो है आज बड़ा की बात funny मानी। अब मैं इसकी साइड हूँ, अब पापा उसकी साइड। तो आपका टाइम होता है स्टार्ट नाउ। अब सो कम ऑन, वेट नहीं करना। ओके, तू ऐसे नहीं स्माइल करनी है। तुम चूज दो, पूरा वो डालो, पूरा मुंह के अंदर डालो, पूरा मुंह के अंदर जाएगा। हाँ, शुरू करो। तुम भी करो। ये रिएक्ट करेगा। तो आई होप आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा, आप लोग भी कीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हो, लाइक, शेयर और